कमेटी तरफों सारे भरावां दा बहुत बहुत धन्नवाद जिहड़ा ओह कीता जा रहा। सारे मुंडियां दा जंग मुंडे आ बड़ा उद्यम जिहड़ा कीता मूह चक लिया भाई एक पासे कहंदे हेलो जलंधर ते अब सज्जणा नूं आई जांदे काल जलंधर तो ये 16 लीगा ते फैसला कहंदे हथियारपुर दे नसरारे पिंड दे विच वड्डी गिणती है ते इस ट्रैक्टर तैयार किए जाते हैं मेरे वीरो। पर उधरले पासे अज कहने भाई मरसा पंडौरी के नाम से खेड लिया ये 16 लीगा और ट्रैक्टर दर्शकों मारो पानी और चक दे ढोलिया सलाद मेरे वीर सलाद आ जाओ सारे जलंधर और सलाद कर देता जलंधर ने जब तक फ्री बना देती है। हेलो सारा वीर सारे ट्रैक्टर टोचना वाला विशेष तौर पर बच्चा नाल सारा वीर हरजिंदर सिंह जी जिथे कहने भी अंबाले का विशेष तौर पर पुजे हुए हैं उन्होंने भी अपने नाम से धन्यवाद रॉयल ट्रैक्टर चैनल वाले और सामने कहने पाड़े लाड़िया या मुंह चक के खड़ जाना पाड़े लाड़िया या मुंह चक के खड़ा लोगों को देखो रोको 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 भाई रोको यार सतरी करी रखी उत्ते सतरी कोई गल मीह करके भी स्लिप स्लिप का सिस्टम हो जाता यार बोल ना प्रबंधकों को मेरी बेनती है कि या ट्रैक्टर जचना है नीले नीले हो जाएंगे। बाजार है जोड़ा वो बोलने का बनया हुआ वा मोड़ूगा हर हाल तो बड़ा भैन पुट्ठे पासे नहीं ले जाना और पहला मुकाबला जिहड़ा शुरू होगा युवा स्पोर्ट्स क्लब और समुद्री ग्राम बड़ी सारी और पहले ट्रैक्टर के मुकाबले जिहड़े शुरू हेलो मेरे हेलो
ਨੇ ਵੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਜਲੰਧਰ ਅੱਛੀ ਵਾਰ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਹੈਲੋ ਆ ਭਾਈ ਹੈਲੋ ਸਮੇਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਹਲੋ ਅਗਲਾ ਮੈਚ ਲੱਗ ਜੂ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਬੰਦੇ ਅਣਖੀ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਲੱਗ ਜੂ ਪਤਾ ਉਹ ਬੰਦੇ ਅਣਖੀ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਸਮਾਂ ਬੋਲੂਗਾ ਵੇ ਆਉਣਗੀਆਂ ਨੇਰੀਆਂ ਬੰਦੇ ਅੱਖ ਮੇਰੇ ਸੱਟ ਤੇਰੇ ਰੱਖ ਕਦੇ ਮੈਚ ਤੈਨੂੰ